10:30 ऑलमोस्ट। वेलकम टू अनदर मोटो व्लॉग। साल का पहला दिन शुरुआत हुआ है सही तरीके से। मैं मेरा नया एक्शन कैम टेस्ट कर रहा हूँ, इसका वॉइस भी टेस्ट कर रहा हूँ। तो कमेंट्स में बताइए वॉइस कैसा आ रहा है या फिर माइक लगाने की ज़रूरत पड़ेगी। ये विदाउट माइक का मैं टेस्ट कर रहा हूँ इसे। और ऑफ कोर्स हमारी खली सी थोड़ी सी धूल जमी हुई है, बट सेक्सी एज ऑलवेज। तो हमने हमारा मॉडिफिकेशन प्रोजेक्ट शुरू कर दिया है और पहला मॉडिफिकेशन मैं पिछले हफ्ते ही करके आया हूँ। तो पहला मॉडिफिकेशन मैंने जो किया है वो है जो रियर टायर है बहुत ज़्यादा घिस चुका था हमारी खलीसी का, और उसकी वजह से बहुत ज़्यादा स्लिप कर रही थी। स्पीड गेन करने में बहुत प्रॉब्लम हो रहा था। एक्सेलरेट ज़्यादा नहीं कर पा रहा था क्योंकि टायर बहुत स्किड मार रहा था। तो इट वाज वेरी नेसेसरी। और किलोमीटर्स हम देख लेते हैं। 19,142 मतलब 20,000 किलोमीटर से पहले ही पूरा टायर जो है वो घिस चुका था। मैंने उसका फुटेज भी लिया हुआ है, तो आगे आपको वो दिखाई देगा। नो वरीज अबाउट दैट। तो अगर आपके पास में भी वर्कमैन है और आपको भी अगर रियर टायर चेंज करवाना है तो कौन सा कराना है, मैंने कौन सा कराया है, ये सब इस वीडियो में आपको पता चल जाएगा। तो स्टे ट्यून। और अब सीधा चलते हैं चेंज करने के लिए। ये कौन सा सेक्शन है? ये 90-100-10 लगा हुआ टायर। 90-100-10 और ये है 110-90-10 110-90-10। बट दिस इज टीवीएस। ये है टीवीएस का और ये है सीएट का, है ना? एंड दिस इज और ये एमआरएफ स्टॉक, ये जो पहले से लगा हुआ है वो वाला है ना? प्राइस कैसा है इसका? 1600 1300 1350। इसका वारंटी वगैरह कितना रहता है सबका? देखो अभी ये इतना ब्रॉड है ना? दिस इज लवली बट दिस इज टीवीएस। ये स्टॉक है और ये और ये C8 में है। सब हैवी ड्यूटी ये। हाँ, तो अपन ये लगा सकते हैं ना रे? ये लगा सकते हैं, लेकिन मेरे को थोड़ा सा डाउटफुल लग रहा है क्योंकि वहाँ पे मडगार्ड लगा हुआ है। ये 90-110 का है और ये हो गया है पूरा। कैसा है रिपोर्ट इसका? अच्छा है, ग्रिप निकल गया है। यही लगाते हैं। ये फसिनो का स्टॉक टायर है। हाँ, ये फसिनो का है ना? ये फसिनो का स्टॉक टायर है। बहुत अच्छा रिपोर्ट है बोल रहा है। कितना आएगा फाइनल भाई? बोलो ना, एकदम फाइनल। इसका फाइनल बताओ ना। वो तो आपका फिटिंग घर पे थोड़ी लगा। टीवीएस यूरो ग्रिप 1500 कर दो, लगा देने का। ठीक है, 1500। हाँ चलेगा। हाँ, लवली लवली, नाइस चॉइस।
सागर सागर डालो मेरा फोन कर देना नाही मला नागेशने दिला नंबर ते जॉनी बर्गर वाले कहाँ पे लग रहा था वो? ये पट्टी ये अंदर से इधर अंदर से। अच्छा। अच्छा ओके, सो एक हफ्ते से मैं ये टेस्ट कर रहा हूँ और टेस्टिंग ग्राउंड बहुत अच्छे हैं हमारी तरफ, जैसे कि आप देख सकते हैं। बहुत ही मक्खन मलाई जैसे रोड्स हैं, मेरी आवाज़ से आपको पता चल रहा ही होगा। तो टेस्ट तो बहुत अच्छे से हो रहा है, जो टायर है वो। मुझे ऐसा लग रहा था कि ये जो टायर मैंने डाला है अभी, ये जो ब्रॉड सेक्शन का टायर जो मैंने लगवाया है, इसकी वजह से मुझे लग रहा था कि थोड़ा एक्सेलरेशन स्टिफ हो सकता है, एक्सेलरेशन में थोड़ा सा प्रॉब्लम आ सकता है, पर ऐसा कुछ नहीं हुआ है। शी इज़ एज स्मूथ एज ऑलवेज। और कोई भी अभी प्रॉब्लम नहीं आ रही है, जैसे कि मतलब जब टायर जो था, पुराना जो टायर था, उसकी वजह से जो स्किड होता था, ज़्यादा एक्सेलरेट नहीं कर पाता था, उसकी वजह से जो स्किड होता था टायर मेरा, और वो सब कुछ बंद हो चुका है। नो प्रॉब्लम्स एट ऑल। जस्ट एक वही दिक्कत थी कि मडगार्ड पर थोड़ा सा लग रहा था अंदर से, तो उसकी वजह से मुझे वो निकालना पड़ा। आपको अगर नहीं निकालना है मडगार्ड आपका, तो आप यू कैन ऑलवेज़ गो फॉर द स्टॉक टायर, जो कि इस वीडियो में हमने दिखाया हुआ है, वो आप लगा सकते हैं। अच्छी राइड, अच्छे सीन्स, और आपके लिए हमेशा ऐसे ही वीडियोस लाता रहूँगा। और इस साल आई विल ट्राई टू गेट मोर वीडियोस ऑन यूट्यूब, क्योंकि पिछले साल में बहुत कम वीडियोस आए हैं, क्योंकि आई वॉज वेरी ऑक्यूपाइड। इस साल होपफुली ऐसा नहीं होगा, और इस साल हम ज़्यादा से ज़्यादा वीडियोस लाने की कोशिश करेंगे। तो मैं हूँ ईशान, आप देख रहे हैं द सोशल हाइब्रिड, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए हैप्पी न्यू ईयर एंड